हेलो गाइज, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो गाइज, हम आए हैं रेलवे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट। क्या बोला तूने? मतलब हम अपना ऑफिस आए हैं। नहीं, मैं नहीं मानता। तो चलिए, मेरा ऑफिस में एक दुर्गा पंडाल बन रहा है, वो दिखाने वाले हैं आप सभी को। अच्छा, वीडियो में बने रहे और अंत तक देखें, और लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें कि कैसा लगा आप लोगों का वीडियो। ठीक है, समझ गया। तो देखिए, ये मेरा दोस्त है, दूर से आया है, इसको भी दिखाने वाले हैं हम अपना ऑफिस का दुर्गा पंडाल। तो चलिए वीडियो में बने रहें। ठीक है। देखिए भाई, अभी तैयार हो रहा है। ये मेरा आगे ऑफिस है ना। चलिए दिखाते हैं। अभी बन रहा है, तैयार हो रहा है। अभी पंडाल अभी बना नहीं है। क्या बोला तूने? देखिए, अभी बांस उस सब मतलब हो गया है, अभी बनेगा। देखिए, ये है दुर्गा मैया। देखिए, पूरा एकदम मूर्ति उर्ति बन रहा है। दुर्गा माँ का बन रहा है ना मूर्ति। आप लोग वीडियो देखिए, कमेंट करें, लाइक करें। मेरा ऑफिस यही है, आगे मेरा ऑफिस है। इधर में मेरा ऑफिस है। सो गाइस, वीडियो शूट करते करते हमको प्यास लग गया था। को पैसा बर्बाद पहन चोद। तो पीछे वाला भाई ने पानी लाके दिया हमको। तो फिर आगे वीडियो शूट करेंगे। तो ये भाई का परिचय थोड़ा दे देते हैं। बहुत अच्छा भाई है ये, जमशेदपुर झारखंड का रहने वाला है। ठीक है। बहुत मेरा ख्याल रखता है। ठीक है, समझ गया। तो गाइज, आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करें। और हाँ, अगला वीडियो आएगा, पूरा पंडाल तैयार हो जाएगा, उसके बाद आएगा। ठीक है। थैंक यू देखने के लिए।